हाँ दोस्तों, तो वीडियो सबसे लास्ट पहले में आप अपना नाम बताइए। मेरा नाम है बुल्ला, बोला नाम है इनका। खुल्ला। तेरे कोले और भाई साहब आपका नाम? मेरा नाम है चुटिया। चुटिया। अच्छों की खड़ी करता हूँ मैं खटिया। क्या कटी कर देता है। और भाई साहब आपका नाम जान इनकी सकते बारी हैं? है। मेरा नाम है पोते, जो अपने बाप के भी नहीं होते। और अब भाई ये साहब आपका बताएंगे। नाम? मेरा नाम है इबू हटेला, माँ मेरी चुड़ैल की बेटी, बाप मेरा शैतान का चेला। खाएगा केला? आएगा केला। केला खा लिया उसने भी कहा।